क्या आप जानते हैं स्लोथ नाम का ये जीव दुनिया के सबसे आलसी जानवरों में गिना जाता है। ये एक शाकाहारी स्तनधारी जीव है। स्लोथ का हिंदी में मतलब ही आलसी होता है। यह जीव इतना धीरे चलता है कि इसे देखकर आप अपना सर खुजला लोगे। क्या आप जानते हैं ताजमहल में अभी तक किसी भी तरह का बल्ब नहीं लगाया गया है, क्योंकि रोशनी में कुछ कीड़े आकर्षित होते हैं और वह ताजमहल को गंदा कर सकते हैं। वैसे भी ताजमहल को सफ़ेद पत्थरों में बनाया गया ही इसलिए था ताकि ये चांद की रोशनी में चमके।